and welcome back. Hope you are doing well. So we were studying the chapter number 2, that was fun with numbers. Okay, so in this number, what we are talking about? We are talking about the numbers. Yes, so we have completed already some parts of that. 8 parts we have already completed it. Now this is the 9th part of it. In the last video I have taught you that what question number 27 D, in that what we have learned the tens, count and write in tens. Yes, and before that we have completed 3 topics, that is 2s, 3s and 5s. Hope you everything is completed with you. Now today we are going to start the question number 7 E, that is count and write in 20s. Okay, we have done the tens, now we are going to see the 20s. That means aapko 20 ke count mein ya to usko increase karna hai ya fir decrease करना है, okay? So first of all, जैसे मैंने आपको हमेशा बोला है, what you see? You will see the first two numbers, whether they are the in the count of 20s or not. Yes, so we will see the first two numbers. That is what? This one, 420 and 440. Now here 420 and 440, 460. So this is in which order? ये कौन से order में है? 20 से 40 हो गया. So this is it. Increasing order, ये बढ़ रहा है. This is an increasing order. And when this is an increasing order, what we do? We will add. Yes. So first, let's find the difference between them. Greater minus smaller. So 440 is the greater number and 420 is the smallest number. So what I will do? 440 minus 420. Okay. 0 minus 0 is 0. 4 minus 2, 4 minus 1 and 2. कितना बच गया? Number 2. Yes, we will write the number 2. Now, 4 minus 4 is 0. So, हमारे पास क्या आया? 20 का difference पता चला? Yes, that means this number is going in 20s. ये 20s के count में increase हो रहा है. Okay, this question is increasing. Yes, so अब जब हमको difference पता चल गया है, now what we have to do? हमको increase करना है, so we will add. Yes, 420 plus 20 करोगे, then you will get 440. Let's see, अगर 440 plus 20 करते हैं, तो हमको 460 मिलता है या नहीं? Yes, 0 plus 0 is 0. 4 plus 2, 4, 5 and 6. कितना है ना? 6 है ना? Yes, so I will write this 6. And 4 के नीचे कुछ नहीं है तो 4 as it is. कितना आया? 460 आया? Yes. Now I will take this 460 up. 460 को मैं ऊपर लेके जाऊंगी और किससे ऐड करूंगी? कौन से काउंट कर रहे हैं हम लोग? 20 का काउंट कर रहे हैं. Yes. So I will write 20 and we have to add 0 plus 0 is 0. Then 6 plus 2, 6, 7 and 8. कितना आया? 8. Yes, so I will write there 8. Now 4 के नीचे कुछ नहीं है तो 4 as it is. So what is the answer? 480. So I will write here 480. Okay, now I will make this 480 up. Now I will write here 480 plus 20. 480 plus 20. Now 0 plus 0 is 0. 8 plus 2, 8. 9 and 10. So 10 आया तो what do I do? 1 up and 0 down. 1 up and 0 down. Now 4 plus 1 is 4 plus 1. 4 plus 1, 5. Yes. So what is the answer? 500. Now same way, you will take this 500 up. You will write here 500 plus 20. और इसका जो आंसर आएगा आप यहाँ पे लिखेंगे, then again this question number, this answer will go up, you will add the 20 and you will write that. Okay, so ऐसा आपको करते जाना है. I will show the PDF so you can check it. Okay, so this was the example of increasing order. Now let's see the example of decreasing order. Okay, so decreasing order कैसे हम किसको चलेगा? With the help of numbers. Right here, 763 and next is 743. That means ये decrease हो रहा है. 6 यहाँ पे 63 से 43 हो गया है, यानी कि ये कम होता जा रहा है.
कितने अकाउंट में कम हो रहा है, हाउ मच अकाउंट इट इज, कितना है, हमको उसके लिए क्या करना पड़ेगा, हमको उसके लिए डिफरेंस फाइंड आउट करने का। यस, और डिफरेंस फाइंड आउट करने के लिए क्या करते हैं, माइनस। यस, सो ग्रेटर माइनस स्मॉलर। सो यहां पे है 763 इज द ग्रेटर एंड 743 इज द स्मॉलर। सो आई विल राइट 763 माइनस 743। ओके, नाउ 3 माइनस 3 इज 0। अब 6 में से 4 किया, सो हियर इज 6, 1 2 3 एंड 4, कितना बचा, नंबर 2। यस, आई विल राइट हियर नंबर 2 एंड 7 माइनस 7 इज 0। सो आपको क्या मिल गया यहां पे, नंबर 20। यस, तो हमको डिफरेंस मिल गया 20 का। यस, नाउ अभी हमको डिफरेंस मिल गया, नाउ व्हाट यू हैव टू डू, ये कौन सा ऑर्डर है, दिस इज डिक्रीजिंग ऑर्डर। हम क्या करेंगे, डिक्रीज मींस कम करना, और कम करने के लिए हम क्या करते हैं, माइनस। यस, सबट्रैक्ट करते हैं। सो 763 माइनस 20 करोगे यू विल गेट 743। नाउ लेट्स सी, अगर 743 माइनस 20 करते हैं तो हमको 723 मिलता है या नहीं। ओके, सो 3 माइनस 0 विल बी 0, से कोई भी नंबर माइनस करोगे तो क्या होगा, 0 डजंट हैव एनी वैल्यू। सो जो आंसर, जो नंबर जिससे माइनस कर रहे हैं वही से मैसेज वहां पे आ जाएगा। तो 3 माइनस 0 विल बी 3, 4 माइनस 2 दिस इज 4 माइनस 1 एंड 2, कितना बच गया, नंबर 2। यस, तो मैं लिख दूंगी नंबर 2 एंड 7 नीचे कुछ नहीं है तो 7 एंड दिस इज, तो हमको 723 मिला। यस, नाउ व्हाट आई विल डू, आई विल टेक दिस 723 अप, 723 माइनस क्या करूंगी मैं, 20 बाय, बिकॉज वी आर काउंटिंग इन 20s। यस, सो कर दूंगी माइनस 20। नाउ 3 माइनस 0 इज 3, 2 माइनस 2 विल बी 2 माइनस 2 इज 0 एंड 7 के नीचे कुछ नहीं है तो 7 एज इट इज, सो व्हाट इज द आंसर, 703। नाउ अगेन आई विल टेक दिस 703 अप, 703 माइनस 20। नाउ 3 माइनस 0 क्या हो जाएगा, 3। अब देखो 0 ऊपर है, 0 माइनस 2 हमको करना है, बट 0 इज उसका कुछ वैल्यू नहीं है एंड हम लोग उसको 2 से माइनस नहीं कर सकते। अभी कोई भी नंबर को माइनस करना है हमको पहले नंबर यूज करना है, यस, तो वो तो नहीं है। सो व्हाट आई विल डू, आई विल बोरो, उसके आगे वाले नंबर से निकलूंगी, बोरो, दैट इज 7 से मैंने बोरो लिया, इसको मैंने 6 दिया, 0 के पास मैंने इसको 10 दिया। नाउ अब 10 में से 2 काटना है, सो हियर इट इज 10 माइनस 1 एंड 2, कितना बच गया, 5 6 7 एंड 8। यस, सो मैं क्या लिखूंगी यहां पे, 8, और 6 के नीचे कुछ नहीं है तो 6 एंड दिस, सो क्या मिला मेरे को, 683। यस, नाउ अगेन आई विल टेक दिस 683, मैं 683 को यहां लिखूंगी माइनस 20 करेंगे। अब जो आंसर आपको यहां मिलेगा उसको आप यहां लिखेंगे 683 के बाजू में एंड उस नंबर को आप वापस 20 से माइनस करेंगे, देन उसका आंसर आप लिखेंगे एंड ऐसे आपको पूरा कंप्लीट करना है। ओके, सो दिस वाज द सम ऑफ 20s, आई हैव गिवन द टू एग्जांपल्स, दैट इज द इंक्रीजिंग ऑर्डर एंड द डिक्रीजिंग ऑर्डर एंड ऑल द सम्स आर रिलेटेड टू दैट। ओके, आई विल शेयर द पीडीएफ विद यू, बट बिफोर दैट यू हैव टू डू इट योरसेल्फ। यस, ट्राई टू डू इट योरसेल्फ, देन यू कैन चेक इन द पीडीएफ योर आंसर। ओके, सो थैंक यू डियर स्टूडेंट्स, स्टे सेफ एंड बी हैप्पी।